जंगली वनौषधियों की चर्चा में आज हम यहाँ पर जिस वनस्पति को देख रहे हैं इसे रसभरी के नाम से जाना जाता है। अलग अलग स्थानीय क्षेत्रों में इसके नाम अलग अलग है। रसभरी के पत्तियाँ, इसके फल, इसके तने, इसके जड़, अर्थात आयुर्वेद की भाषा में हम ये कहें कि इसके पंचांग जो है औषधीय गुणों से युक्त है। रसभरी के पत्तों का प्रतिदिन सुबह रस बनाकर उपयोग किया जाए तो पाचन प्रणाली स्वस्थ होती है। इसके अतिरिक्त रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। किडनी और लीवर को स्वस्थ रखने के लिए रसभरी का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। लेकिन मित्रों, स्थानीय वैद्य और परंपरागत वैद्यों के अनुसार, आदिवासियों के अनुसार इसका उपयोग करने से पूर्व नाड़ी वैद्य से परामर्श, रोग और परहेज से संबंधित जानकारियाँ और सावधानियाँ जान लेने के पश्चात ही इसका उपयोग वैद्य के मार्गदर्शन में करना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ इस महत्वपूर्ण वनौषधि के विषय में चर्चा समाप्त करते हैं। हरि ओम तत्सत।